हट यहाँ से, बड़ा आया पेड़ लगाने। छोटू ये जेसीबी तो उसने तोड़ दिया, लेकिन कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए भी एक पावरफुल आरसी जेसीबी बनाकर लाता हूँ। गाइस छोटू के जेसीबी को उसने तोड़ दिया, लेकिन कोई बात नहीं, मैं इस जेसीबी को बनाने वाला हूँ पावरफुल आरसी जेसीबी। और हाँ दोस्तों, आप सबके प्यार और सपोर्ट की वजह से 4 मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट होने ही वाला है। तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये लो छोटू, बन गया तुम्हारा आरसी जेसीबी।